स्वागत है गाइस आपका मेरे चैनल टेक्सो टू में। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब भी आप यहां पर एम रिवॉर्ड यहां पर एप्लीकेशन ओपन करते हैं और यहां पर साइन अप करने की कोशिश करते हैं तो आपको ऐसा दिखाई देता है साइन अप फेल बलकर, और यहां पर आपको बोलता है दिस डिवाइस इज रजिस्टर्ड विथ, यहाँ पर आपका नाम आ जाता है और आईडी आ जाती है और अकाउंट ऐसा बोलता है लॉग इन इन विथ सेम अकाउंट ऐसा बोलता है। तो इसे कैसे फिक्स करना है और ये क्यों दिखाई देता है आपको बताऊंगा, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट एंड तक देखिए। अगर कहीं से स्किप करेंगे वीडियो आगे बढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगा, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर गाइज ये जो आपको बोलता है ये इसलिए बोलता है क्योंकि जो भी आपने ईमेल आईडी से यहाँ पर आपने पहले शुरू साइन अप किया था, अगर आप फिर से अगर यहाँ पर साइन अप कर रहे हैं तब आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पर इसे फिक्स करने के लिए आपको क्या करना होगा, बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद गाइज यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एम रिवॉर्ड को होल्ड करके रखना है, आई बटन के अंदर चल जाना है या फिर आप फ़ोन की सेटिंग में जाइए, ऐप्स में जाइए, एम रिवॉर्ड में आ जाइए। इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, नीचे आना होगा, स्टोरेज में आ जाना है, क्लियर कैच कर लेना है, क्लियर डेटा कर लेना है, ओके कर लेना है। यहाँ पर आपको बैक आ जाना है, फिर फोर स्टॉप कर लेना है, ओके कर लेना है, बैक आ जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको गूगल प्ले स्टोर पर आ जाना है और यहाँ पर आपको एम रिवॉर्ड एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना होगा अगर अपडेट दिखाएगा तो। इसके बाद बैक आ जाना है, फिर यहाँ पर आपको एम रिवॉर्ड एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा, फिर यहाँ पर आईडी सेलेक्ट कर लेना होगा। यहाँ पर आपको याद रखना होगा जो भी ईमेल आईडी से आपने पहले शुरू साइन अप किया है वही ईमेल आईडी आपको डालना होगा गाइस, वही ईमेल आईडी आपको सिलेक्ट करना होगा, तभी यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं फर्स्ट डाला था पहले शुरू, तो फर्स्ट ही डालूँगा जिससे गाइस आप इजीली लॉगिन हो जाएंगे और आप गेम्स वगैरह भी खेल पाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो थैंक यू वेरी मच।